नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नेचुरोपैथ एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट। दोस्तों, आशा करती हूं आप सब स्वस्थ होंगे। भगवान से प्रार्थना करती हूं आप सब हमेशा स्वस्थ रहें। दोस्तों, आज का वीडियो मैं लेकर आई हूं। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है, नाक बहती है, जुकाम है या छाती में जकड़न है तो उसका एक्यूप्रेशर में क्या इलाज है। उसके लिए आपको करना है, सबसे पहले आपको सुजोग रिंग लेना है। रिंग लेकर के आपको थंब पर मसाज करना है इस तरह से। और ये जो ऊपर वाला जॉइंट है यहाँ पर इस जगह थोड़ा सा ज्यादा करना है, यानी कि आप जैसे एक फिंगर पर 20 सेकेंड देते हैं तो यहाँ पर आप 5 सेकेंड तक कर सकते हैं इस तरह से। उसके बाद में आप पूरे जो है थंब में करेंगे। इसी तरह से आपने बाकी फिंगर्स में और जॉइंट पे करना है इस तरह से। जो फर्स्ट वाला ऊपर वाला जॉइंट है यहाँ पर इस तरह से बाकी फिंगर्स में भी करेंगे ऊपर जॉइंट पे। यहाँ पर करेंगे, उसके बाद स्मॉल फिंगर में इसी तरह से तीनों जॉइंट्स पर। और फिर आप करेंगे राइट हैंड पर। राइट हैंड की ऐसे स्मॉल फिंगर फर्स्ट जॉइंट, बाकी फिंगर्स पर भी इसी तरह से आपने 20-20 सेकेंड देना है इस तरह से। इसी तरह से फिर थंब पर भी आप इसी तरह से करेंगे। फर्स्ट जॉइंट पर आप थोड़ा सा ज़्यादा इस तरह से। उसके बाद आप बड़ा वाला सुजोग रिंग लेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप पेन या पेंसिल या फिर जिम्मी का इस्तेमाल कर सकते हैं। जिम्मी इस तरह की है तो आप इस तरह की जिम्मी ले सकते हैं, वरना आप पेंसिल ले सकते हैं। इस तरह से करेंगे। पहले आप फ्रंट साइड पे करेंगे, फिर आप बैक पे करेंगे। इसी तरह से फिर दूसरे हाथ पर फ्रंट पर, फिर आप इसी तरह से बैक पर करेंगे इसी तरह से। इसी तरह से हम बैक पर करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, जिम्मी लेनी है और जिम्मी से आपने ये सुजोग का नोज वाला एरिया है जो, इस पर आप प्रेशर देंगे यहाँ पर ऐसे इस तरह से। बहुत ज़्यादा डीप प्रेशर नहीं देना है, इस तरह से आप हल्का हल्का प्रेशर देंगे इस तरह से। उसके बाद आप क्या करेंगे, इंडेक्स फिंगर पर सेकंड जॉइंट जो है, ये बीच वाला जॉइंट जो है, इस जॉइंट पर आप इस तरह से, मैंने डॉट लगा रखा है, इसी डॉट पर आपने इस तरह से प्रेस करना है। प्रेस करना है, हटाना है, प्रेस करना है, हटाना है। ये दोनों फिंगर्स पर पॉइंट है, आपने दोनों फिंगर्स पर इसी तरह से टिक करना है। आपने इस तरह से दबाना है, फिर छोड़ देना है, फिर दबाना है, फिर छोड़ देना है, फिर दबाना है। कुछ सेकंड तक आपने इसी तरह से प्रेशर देना है। दूसरी फिंगर्स पर भी आपने इसी तरह से दबाना है, हटाना है, दबाना है, हटाना है। इस तरह से प्रेशर देंगे। उसके बाद आपने क्या करना है, एक टेप के ऊपर
मैग्नेट लगाना है इस तरह से, ब्योल मैग्नेट। इसका जो व्हाइट वाला साइड है वो स्किन को टच करेगा। ये मैंने इस तरह से लगा दिया है। पीछे से येलो दिखेगा, पीछे से येलो और फ्रंट से व्हाइट दिखेगा। आपने ये इधर लगा देना है इसी पॉइंट के ऊपर। अगर आपके पास मैग्नेट नहीं है तो आपने क्या करना है, अगर आपके पास मैग्नेट नहीं है तो आप एक मेथी का दाना एक टीक के ऊपर इस तरह से चिपकाएंगे और पॉइंट के ऊपर इस तरह से लगा देंगे। बस इसमें फर्क इतना है कि अगर आपने मेथी दाना लगाया है तो इसे एक एक घंटे के बाद आप प्रेस करते रहिए इस तरह से। अगर आप दिन में नहीं लगा रहे हैं, रात में लगा रहे हैं, तो फिर कोई ज़रूरत नहीं है प्रेस करने की। अगर आप दिन में लगा रहे हैं तो प्रेस करते रहिए। और अगर आपने मैग्नेट लगाया है तो इसको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। बस इतना ही फ़र्क है। ये मैग्नेट जो है आप अगले दिन इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर मेथी दाना लगा रहे हैं तो अगले दिन इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, या फिर ये गीला हो जाता है तब भी आपने इसको यूज़ नहीं करना है। आपने इसको हटा के नया लगा लेना है। ये ध्यान रखना है कि आपने गीले हाथों में नहीं रहना है। अगर आपने मेथी दाना लगाया है और हाथ गीले हो गए तो आप इसको उतार के चेंज कर लीजिए, क्योंकि ये गीला मेथी दाना फायदा नहीं देगा। क्योंकि ये जो है इतना फिर वो सख्त नहीं होगा, बहुत वो हल्का सा हो जाएगा, तो कोई फायदा नहीं देगा। और टेप गीली होगी तो उससे उंगलियां भी गल जाएंगी। इसलिए आप इस चीज का ध्यान रखें कि इसको गीला मेथी दाना ना लगा रहने दें, ना गीली टेप लगी रहने दें। और अगर मैग्नेट लगाया, आपने मैग्नेट लगाया है तो आप टेप चेंज कर लें। अगर आपका हाथ गीला हो जाता है, टेप गीली हो जाती है, तो आप टेप चेंज कर लें, मैग्नेट वही लगा रहने दें। अगले दिन भी वही मैग्नेट आप यूज कर सकते हैं। इस ट्रीटमेंट को आपने कम से कम 10 से 15 दिन तक करना है। अगर आपको खांसी है, छाती पर आपको जो है जर्जराहट की आवाज आती है, गड़गड़ाहट की आवाज आती है, खांसते हैं तो गड़गड़ाहट की आवाज आती है, उस तरीके से, और या फिर नाक बहती है, तो उसके बाद आपने क्या करना है, इस तरह से एक लौंग लेना है। जो इसका फूल वाला तरफ है वो ऊपर की साइड आएगा, ये ध्यान रखें आप। मैंने इस तरह से लगाया है, आप देख सकते हैं। फिर आपने इसको, ये जहां पर मैंने निशान लगाया है ना, आपने इसी पॉइंट पर इस तरह से लगा देना है। लौंग वाली साइड ऊपर आएगी, ये ध्यान रखना है आपने। ये लौंग वाली साइड जो है ऊपर आएगी, लकड़ी वाली साइड जो है वो नीचे आएगी। इस तरह से आपने लगा देना है। ये देखिए, इस तरह से आप लगा देंगे, ठीक है। इसको भी आपने जो है डे भर आपने लगे रहने देना, पूरा दिन आपने लगे रहने देना है। और 5 से 7 दिन तक आप इसको रेगुलर लगाएं, और इसे आपने 15 दिन तक रेगुलर लगाना है। इसे 5 से 7 दिन तक लगाना है। थैंक्स दोस्तों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, और मुझे मैसेज करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा। थैंक्स दोस्तों।